को नहीं आसी बना छड़ा हबो पकोड़ा। ये होची कॉर्नफ्लावर देई बनेबा चिकन पकोड़ा। ये होची बाड़ी पियाज देखुचंती ना बाड़ी रे होइथिबा पियाज को बाबा एमती फोल्ड कर रखिचंती पांदी थिले मु खोल देइची। आज एथिरे पियाज चिकन पाई पियाज आसला। ଆଉ ମାତ୍ର ଦିଟିଆ ସରିଲା ଆଉ गरम में मिस्टमा पेन पाखरे सैठी हला रेडी जीवा बुलिबा पाई आमे चलिलु आ पाखरे थे बिचित्रपुर मैनग्रोव देखिया पाई समस्ते कहते सेठी कौन अच्छी मु प्रथम जो स्टार्टिंग होता है जाइली नुआ नुआ हेतले आर्टिफिशियल गछ लगाई जबरदस्ती एबे कौन देखिया निष्ठा भी रेडी चलतु जीवा जीवा रास्ता रे एपटे झाऊ गछर सुलुसुलिया पवन सांग को एपटे समुद्र रो हवा केते नियारा आ निष्ठा सुमीर प्रथम गस्त मोर एटा द्वितीय गस्त हेटी देखिबार सुजोग लाभ करी एठी रहिबा पाई भी व्यवस्था रही जे चाहिबो रही पारिबो पांथनिवास गुणे रही आमे पहुंची गलु मैनग्रोव रे ए तो जुआर भट्टा हो जाइतिला तो एतरा किछि देखिबा पाई पाइली नाही काई जुआर भट्टा समय रे सबु किछि जो वेव ब्रिज हो ये सबु डाउन रे थिला एटी बोट रे व्यवस्था रही बोट रे 200 टंका देई भीतर को जीव भीतर तार पुणी सेठी अछि नाली कंकड़ा को नाली कंकड़ा आ पक्षी मान भी रही गछ रही जो झाऊ गछ समुद्र बेलाभूमि ये सब आप आराम से देखिबार पाइबे मु तो एठी घंटाटे रही एंजॉय कली निष्ठा आम सब लिखा देखिलु जेतिकी पारिलु सेतिकी एंजॉय करिलु कहीं समुद्र जुआर भट्टा हो जाइतिला तो खाली सबुआड़े खाली कादुआ कादुआ ही नजर आसूला कंकड़ा दृश्य नथिला कहीं बोट जाइले नाली कंकड़ा आम देखी था ताल साइड रे जमी पूरा नाली कंकड़ा कूल पाखरे रही है ये दूर को जो नाल एटी नालू समुद्र यू भी 1 किलोमीटर हो समुद्र भीतर दे जावाई देखुं खोला जोटा यपटे दे बोट गुड़िक आसता माछ धरिया बोट भी आसता है आ जो यात्री मैंने जाती पूरा सेफ्टी गार्ड नहीं जाइए बहु पर्यटक आशा ओडिशा बाहर पर्यटक आसना ओडिशा टूरिज्म साइड रे भी ये लोकेशन भी अवेलेबल अच्छी लोक मान रही व्यवस्था भी करा जाइछि तो ये मनोरम दृश्य को उपभोग करने बहुत लोक आसते आम पाखरे किंतु बहुत कम आसीचु आज देखुचु जिते भल लगुच शांति ही शांति किसी समय बसला जदि राग रुषा थाए ना पूरा कूल कूल माइंड हो जाए आपण भी आसतु ये मौकार मजा नहीं पूरा स्ट्रिक्टली रंग
ଆଜିର ବୁଲାବୁଲି ସରିଲା, ଚାଲିବା ଆମେ ଘରକୁ। ସନ୍ଧ୍ୟା ହେଇ ଆସିଲାଣି, ଆଉ ଟିକେ ରହିଲେ ଭଲ ଲାଗିଥାନ୍ତା। ଆଉ ଟିକେ ଭଲ। ଏଇ ଜାଗାରେ ହେଉଛି ମ୍ୟୁଜିୟମ୍। କଙ୍କଡ଼ାଠୁ ଆରମ୍ଭ କରି ସବୁକିଛି ସମୁଦ୍ର ଜାତୀୟ ଜିନିଷ ରହିଥାଏ। ଏଠି ମାର୍କେଟ ବି ସୁବିଧା ରହିଛି। ଆମେ ଘରକୁ ଚାଲିଲୁ। ଆପଣ ଆସି ଲାଉର ପୋଡ଼ପିଠା। ଲାଉଟା ନେଇ ଆସିଥିଲି ମୁଁ ଶ୍ୱଶୁର ଘରୁ ଯୌତୁକରେ। ମଞ୍ଜିକୁ ପୁରା ବାହାର କରିଦେବା ପାଇଁ ପଡ଼ିଥାଏ। ଏକୁ ବାହାର କରି ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିଦେବା। ତାପରେ ଚାଉଳକୁ ଚୁନା କରି ତା ଭିତରେ ମିକ୍ସ କରି ଆପଣ ଦେଖନ୍ତୁ କେମିତି କ'ଣ ହେଉଛି ପୋଡ଼ପିଠା। ମୁଁ ଗାଁରେ ଅଛି, ଗାଁରେ ଚୁଲିରେ ବନେଇବା ପୋଡ଼ପିଠା। କାମକୁ ପୁରା ବାଣ୍ଟି ଦିଆଯାଇଛି। ମାର କାମ ପଡୁଛି ନଡ଼ିଆ କୁରିବାର ପଡୁଛି, ଚଲେଇବାର। ମୋର କାମ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ କରିବାର। ବାପା ପତ୍ର କାଟିବେ। ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଇଣ୍ଡିଭିଜୁଆଲ, କାହାକୁ ଟିକେ ରେଷ୍ଟ ନାହିଁ, ଫୁର୍ସତ ନାହିଁ। ମୋ ଭିଡ଼ିଓ କରିବା ପାଇଁ ସମୟ ମିଳୁନି। ଲାଉକୁ ଗ୍ରାଇଣ୍ଡିଙ୍ଗ ହେଇଯାଇଛି। ଇଆଡ଼େ ଚାଉଳ ବି ଗୁଣ୍ଡ ହେଇଗଲାଣି। ହାଣ୍ଡିଶାଳର ରୋଷେଇ କେତେ ମେହନତ ଯେ କରିବା ଲୋକକୁ ହିଁ ଜଣା। ଆମେ ତ ପିଠା ଖାଇବା ଲୋକ, ଆମେ କ'ଣ କହିପାରିବା। ରାତିରେ ଆସିଲା ଚିଙ୍ଗୁଡ଼ି ମାଛ। ବହୁତ ସମୟ ଅପେକ୍ଷା କଲା ପରେ ପୋଡ଼ପିଠା ଭିତରୁ କ'ଣ ବାହାରିବ ଦେଖିବା। ଦେଖାଯାଉଛି ଆମର ୟା ଭିତରେ ଥିବା ପିଠା। ଆମର ଧୈର୍ଯ୍ୟ ରହୁନାହିଁ, ତେଣୁ ମୁଁ ବି ଟିକେ ଲାଗି ପଡ଼ି ସଫା କରିଦେଉଛି। ସମସ୍ତେ ଅପେକ୍ଷା କରିছে। ଆସିଲ ପିଠା ଦେଖନ୍ତୁ। ଆମର ପୋଡ଼ ପିଠା। ଉପରେ ପୋଡ଼ ପିଠା ହେଇଗଲା। ଉପରେ ତଳ ପର୍ସନର ହେଇଯାଇଛି।